हेलो दोस्तों, आज मैं और चुन्ना हम चल दिए खेतों पे, खेतों को देखने के लिए। सरसों कितनी बड़ी हो गई है, क्या है। हमारा चुन्ना नज़ारा देखता जा रहा है ना चुन्ना? इधर देख के बोल। हाँ भाई, जा रहा हूँ ना के जाऊँ। ठीक, चलो। हाँ तो चुन्ना चल दिया है, अब खेतों को देख रहा है कि सरसों कितनी बड़ी हो गई। पैदल पैदल जा रहा है ये।